नमस्कार दोस्तों, मैं हम विनयानंद और स्वागत करता हूं अपने चैनल विनयानंद पर। तो आज बात करेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग पोस्ट के बारे में। तो पोस्ट ये है कि आरपीएफ कांस्टेबल स्लैश सब इंस्पेक्टर ऑनलाइन फॉर्म 2018 आ चुके हैं, तो अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात की जाए तो नेम ऑफ पोस्ट, और नेम ऑफ पोस्ट जैसे मैंने आपको बताया कि आरपीएफ कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर दो पोस्ट इसमें निकाली गई हैं। अब पोस्ट डेट जो हुई है वो 19 मई को ये पोस्ट डेट हुई है। और शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर बात की जाए तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स एंड इंडियन रेलवेज आर इनवाइटेड टू ऑनलाइन एप्लीकेशन रिक्रूटमेंट फॉर्म फॉर द कांस्टेबल एंड सब इंस्पेक्टर वैकेंसी 2018। Those candidates are interested to the following vacancy and completed the all eligibility criteria can read the full notification before apply online। तो ये थी कुछ शॉर्ट इन्फॉर्मेशन। अब बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इंपॉर्टेंट डेट्स ये है कि नोटिफिकेशन जो इशू हुआ था वो 18 को इशू हो गया था, ठीक है, 18 मई को। एप्लीकेशन बिगिन स्टार्ट हुआ है तो 1 तारीख से एप्लीकेशन बिगिन मतलब एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा 1 जून से। तो लास्ट डेट फॉर अप्लाई ऑनलाइन 30 जून इसकी लास्ट डेट है, और लास्ट डेट पे द एग्ज़ाम 30 जून है। और एग्ज़ाम डेट सीबीटी सितंबर अक्टूबर में ये एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में। एप्लीकेशन फीस ये है कि जनरल ओबीसी की 500 फीस है, SC ST की 250 फीस है, और फीमेल कैटेगरी कैंडिडेट के लिए 250 फीस है। माइनॉरिटी एंड ईबीसी की भी 250 फीस है। तो पे द एग्जामिनेशन फीस थ्रू द डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग और पे थ्रू ऑफलाइन ई चैनल मोड पर। तो वैकेंसी डिटेल के बारे में अगर बात किया तो 9,739 पोस्ट निकली हुई है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। और पोस्ट नेम जो सब इंस्पेक्टर SI और कांस्टेबल दो पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। तो जो पोस्ट जैसे कि आप देख रहे हैं सब इंस्पेक्टर SI और कांस्टेबल दो पोस्ट निकाली हुई हैं। और टोटल पोस्ट जैसे कि देख रहे हैं सब इंस्पेक्टर की 1120 पोस्ट यहाँ पे सब इंस्पेक्टर की। एज लिमिट जो 20 से 25 के एज लिमिट देखी है। एलिजिबिलिटी के बारे में अगर बात किया तो बैचलर डिग्री एनी स्ट्रीम इन एनी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इन इंडिया, ठीक है। कांस्टेबल की पोस्ट जो निकली हुई है, कांस्टेबल की पोस्ट निकली हुई है 8,619 पोस्ट निकली हुई है, और 18 से लेकर 25 साल इसकी एज लिमिट है। तो क्लास 10 एंड मैट्रिक हाई स्कूल एग्जाम एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड इन इंडिया। तो ये थे कुछ इसकी एलिजिबिलिटी। अब बात करते हैं कांस्टेबल डिटेल वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो जोन नेम जैसे कि SR SWR जिस तरीके से देख रखा है, जोन नेम में डिवाइड कर रखा है। CR WR इस तरीके से देख रहे हैं। तो मेल में इस तरीके से इतनी, जनरल की इतनी निकाली है, OBC की इस तरीके से देख रहे हैं। तो ये अगर डिटेल अगर देखेंगे तो पोस्ट एक एक करके, मतलब जैसे कि मेल में इतनी निकाली हुई है, फीमेल में अलग तरीके से, OBC में इतनी है, OBC में भी मेल फीमेल में डिवाइड कर रखा है, SC में मेल फीमेल में डिवाइड कर रखा है, ST में मेल फीमेल में डिवाइड कर रखा है। टोटल पोस्ट जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे 804 है, इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पोस्ट देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो जिस तरीके से देख रहे हैं कि यहाँ पे कई सारे जोन नेम में डिवाइड कर रखा है, और मेल फीमेल के जनरल में, OBC में, ST में इस तरीके मेल फीमेल की पोस्ट दिखा रखी हैं। टोटल पोस्ट जैसे कि देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा पोस्ट इसमें देख रहे हैं। मैंने पहले बता दिया कि टोटल पोस्ट जो कांस्टेबल में जो पोस्ट निकली हुई 8,619 पोस्ट, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, और सब इंस्पेक्टर में 1,120। तो ये काफ़ी डिटेल से पोस्ट आप देख सकते हैं, काफ़ी तरीके से एक एक चीज़ डिटेल, ठीक है। अब फिजिकल एलिजिबिलिटी के बारे में अगर बात की जाए तो फिजिकल एलिजिबिलिटी है कि कैटेगरी हाइट, चेस्ट और रनिंग, लॉन्ग जंप, हाई जंप, इस तरीके से डिवाइड कर रखा है कैटेगरीज को। तो मेल के लिए जनरल और OBC की जो चाहिए वो हाइट जो चाहिए वो 165 cms चाहिए, ठीक है। और चेस्ट जो चाहिए 80 से लेके 85 cms चाहिए। अब SC की ST की चाहिए 160, और चेस्ट जो चाहिए 76.2 से लेकर 81.2 चाहिए इसकी चेस्ट, SC ST कैंडिडेट के लिए। और फीमेल के लिए यहाँ पे बात करी जाए तो फीमेल जनरल के लिए अगर बात किया जनरल OBC में तो 157 इसकी चाहिए हाइट, और यहाँ पे अभी चेस्ट का कोई नोटिफाइड नहीं हुआ है अभी, ठीक है। और फीमेल का SC ST का 152 चेस्ट चाहिए यहाँ पे। अब बात सॉरी यहाँ पे हाइट चाहिए, ठीक है, क्योंकि चेस्ट का यहाँ पे नोटिफाइड नहीं हुआ है। अब बात करते हैं रनिंग। तो रनिंग मेल की चाहिए 1,600 मीटर इन 5 मिनट 45 सेकेंड, ठीक है। और यहाँ फीमेल की चाहिए 800 मीटर इन 3 मिनट 40 सेकेंड। लॉन्ग जंप जो चाहिए 40 फीट, और जो यहाँ पे देख रहे हैं मेल के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए, SC ST दोनों के लिए इसमें लॉन्ग जंप 40 फीट ही दे रखी है, जैसे कि देख रहे हैं। और हाई जंप जो चाहिए 4 फीट चाहिए हाई जंप। और फीमेल कैंडिडेट के लिए चाहिए यहाँ पे 9 फीट, और 9 फीट यहाँ पे चाहिए फीमेल कैंडिडेट के लिए क्या लॉन्ग जंप, और हाई जंप चाहिए 3 फीट। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करें, और ऐप फॉलो कर सकते हैं विनय.96/ और ट्विटर फॉलो